मैं जा रही हूँ। बेटा, अपना ख्याल रखना, टोपी ना उतारना, मफलर ठीक से पहनना, घर से बाहर बिल्कुल ना निकलना। बाहर ठीक नहीं है हालात, बहुत खतरा है आजकल। यहाँ जंगल में एक मगरमच्छ घूम रहा है। घर में रहना, ठीक है? बाय, मैं खाना लेने जा रही हूँ। ओ, आज जल्दी निकलो, हमें शाम से पहले पहुँचना है बच्चों के पास। ओहो, क्या कर रहे हो मन्नू? मैं बोर हो रहा हूँ। और तुम? मैं तो पोएम याद कर रहा हूँ। अच्छा, सुनाओ तो। मैं एक छोटा सा बच्चा हूँ, काम करूँगा बड़े बड़े। बस इतनी सी याद की है। जरा मेरी तो सुनो। मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है। हाथ लगाओगे तो चल जाएगी, पानी से निकालोगे तो मर जाएगी। कितनी अच्छी है। मैं सुनाऊं? पापा ब्लैक शीप, हैव यू एनी wool? पापा ब्लैक शीप, हैव यू एनी wool? One for the master, one। ये कौन है? तुम कौन हो? मुझसे मत डरो, मैं मुन्नू तुम्हारा फ्रेंड हूँ। तुम मेरे साथ आओ, तुम्हारी मामा ने सरप्राइज भेजा है। तुम मेरे साथ चलो, मेरी पीठ पे बैठ जाओ। मैं तुम्हें लंच बॉक्स दूंगा झाड़ियों के पीछे। चुन्नू मत जाना, मुन्नू मत जाना, मत जाओ प्लीज, मुझे कुछ खतरा लग रहा है, मत जाओ। तुम मेरी पीठ पे बैठ जाओ। ओ, हम आ गए। हाँ, यहाँ है सरप्राइज। कौन सा? तुम्हें खाना है मैंने, तुम्हारा बारबेक्यू करना है आज। ओह नहीं, तुमने मुझसे झूठ बोला। हाँ हाँ, झूठ बोला है। आज पार्टी होगी। अल्लाह मुझे बचा ले, मुझसे क्या गलती होगी, मैंने अपनी मामा की बात नहीं मानी। अब मैं ऐसा नहीं करूँगा। कोई बचा ले। चुन्नू, हम आ गए, हम आ गए। अब हम तुम्हें बचा लेंगे। छोड़ दो बच्चे को, लाइन आ गया है। छोड़ो बच्चे को, मेरे हवाले करो, मैं इसको सेव कर दूंगा। मैं घर लेके जा रहा हूँ तुम्हें। ओहो, थैंक यू सो मच। चुन्नू, तुमने मुन्नू को बचाया। थैंक यू, तुमने दोस्ती निभाई। वेलकम वेलकम, अपनी माँ की बात मानना। तो देखा बच्चों, ये थी रियल स्टोरी चुन्नू और मुन्नू की। आपने अपनी मामा की बात माननी है और पापा की। अगर आप नहीं मानोगे तो किसी मुश्किल में पड़ सकते हो। आपने ध्यान से उनकी बात माननी है। और